Hello everyone, how are you all? Voyager 1 detects a humming sound in deep space. तो स्काई न्यूज़ एक चैनल है, उसने क्या किया है, इस न्यूज़ को कवर किया है कि वॉयजर 1 ने डिटेक्ट किया है एक हमिंग साउंड को डीप स्पेस में। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि वॉयजर 1 क्या होता है, ये हमिंग साउंड आपकी कैसे क्रिएट होती है, क्या होती है, ये डीप स्पेस क्या होता है, वॉयजर 1 कैसे इन वेव्स को क्या करता है, जो आपकी हमिंग साउंड्स है उनको डिटेक्ट करता है और इमेजेस को सेंड करता है, जो आपका डेटा है उसको कलेक्टिवली और एक्टिवली सेंड करता है बैक टू नासा। तो ठीक है, दिस इज़ अ ब्रीफ डिस्क्रिप्शन अबाउट माई सेल्फ एंड ये मेरी इंस्टाग्राम आईडी है एंड दिस इज़ माई जीमेल आईडी। तो शुरू करते हैं हम आज का लेक्चर। बिफोर स्टार्टिंग अबाउट द डिस्क्रिप्शन ऑफ हमिंग साउंड, फर्स्ट आई वुड लाइक टू टेल यू वॉयजर 1 और वॉयजर 2 आपका क्या था। ठीक है, तो वॉयजर 1 और वॉयजर 2 आपके थे स्पेस प्रोब, और ये स्पेस प्रोब किसके द्वारा डिज़ाइन किए गए थे? नासा के द्वारा। ठीक है, नासा आपकी क्या है, यूएसए की स्पेस एजेंसी है। तो वॉयजर 1 और वॉयजर 2 को आपका 1977 में क्या कर दिया गया था, लॉन्च कर दिया गया था नासा के द्वारा। ठीक है, अब ये स्पेस प्रोब थी, इसके पीछे का क्या रीज़न था? स्टडी करना था आपके जुपिटर को और आपके सैटर्न को। ठीक है, तो ये जो दो आपके प्लैनेट्स हैं जो आपके स्पेस में जो आपके सोलर सिस्टम के अंदर पाए जाते हैं, तो वॉयजर 1 और 2 का मेन एम क्या था? टू स्टडी सैटर्न, टू स्टडी द एटमॉस्फेयर सिचुएशन, जो भी वहाँ पे है आपकी किसकी, सैटर्न की और आपके जुपिटर की। ठीक है, अब नासा कहता है कि जो वॉयजर 1 है और वॉयजर 2 है, ये कलेक्टिवली क्या करते रहता है, एक्टिवली डेटा सेंड करते रहते हैं स्पेस से आपके। ठीक है, अब वॉयजर 1 आपका जो है, वॉयजर 1 बनाया तो गया था आपका किस चीज़ के लिए? जुपिटर के लिए। ठीक है, लेकिन 2000 नासा ने ये बताया है कि जो 2012 का जो ईयर था, उस ईयर में जो आपका क्या है, वॉयजर 1 है, वो आपके सोलर सिस्टम जो आपका हेलियोस्फेयर है, मैं भी आपको बताऊंगी हेलियोस्फेयर क्या होता है, इंटरस्टेलर स्पेस क्या होता है। ठीक है, तो 2012 में जो आपका क्या है, वॉयजर 1 है, वो आपका हेलियोस्फेयर को छोड़ करके उस बाउंड्री को क्रॉस करके कहाँ चला गया, आपका इंटरस्टेलर स्पेस में चला गया था। ठीक है, लेकिन जो वॉयजर 1 है दैट इज वर्किंग प्रॉपरली, अभी भी वो क्या कर रहा है, वर्क कर रहा है, और इंटरस्टेलर स्पेस की जो स्टडीज है वहां से जो भी वो डेटा का क्या करता है, गैदर करता है, उसको क्या कर रहा है, एक्टिवली सेंड करता रहता है। अब 2019 में अगेन नासा ने कहा कि वॉयजर 2 भी आपका क्या कर रहा है, एक्टिवली डेटा को सेंड कर रहा है। ठीक है, तो ये था हमारा क्या, वॉयजर 1 के बारे में और वॉयजर 2 के बारे में। अब हम आते हैं अपने हम साउंड की, जो अभी आपकी क्या हुई है, डिस्कवरी हुई है। तो वॉयजर 1 हैज डिटेक्टेड अ हम साउंड इन इंटरस्टेलर स्पेस। ठीक है, अब क्या वॉयजर 1 फर्स्ट टाइम कुछ इस टाइप की साउंड को क्या कर रहा है, डिटेक्ट कर रहा है, हम साउंड को क्या कर रहा है, फर्स्ट टाइम डिटेक्ट कर रहा है, लेकिन जो आपकी डिफरेंट टाइप ऑफ साउंड्स होती हैं उनको वॉयजर 1 2012 से क्या कर रहा है, डिटेक्ट कर रहा है। अब हमारे पास जो साउंड है, साउंड इज अ काइंड ऑफ वेव्स। ठीक है, वेव्स की क्या हो सकती है, आपकी डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज हो सकती हैं, डिफरेंट वाइब्रेशंस हो सकता है। ठीक है, तो हम साउंड क्या है, हम साउंड इज बेसिकली अ सम सॉर्ट ऑफ फेंट हमिंग साउंड। ठीक है, अब ये कैसे आपकी कॉज होती है, इसके पीछे का रीज़न है जो आपकी वेव्स आपकी जो आपके इंटरस्टेलर स्पेस में है, वो आपको क्या करती रहती है, कैरी होती रहती हैं, आपकी मूव होती रहती है, तो उन वेव्स से आपका ये क्या हो रहा है, हम साउंड क्या हो रहा है, जनरेट हो रहा है। वॉयजर 1 पहले भी इस टाइप की वेव्स को क्या कर चुका है, डिटेक्ट कर चुका है, और ये जो आपकी वेव्स होती हैं, इन वेव्स को आप क्या कहते हैं, प्लाज्मा वेव्स भी कहते हैं। प्लाज्मा क्या है, टाइप का गैस मटेरियल। ठीक है, राइट, तो इन वेव्स को आप क्या कहते हो, प्लाज्मा वेव्स भी कहते हैं। जो आपका वॉयजर 1 था, वॉयजर 1 आपका बनाया किस चीज़ के लिए गया था, आपका सैटर्न और जुपिटर की स्टडीज़ के लिए। देखिए, ये आपकी एक बाउंड्री लाइन है, इस बाउंड्री लाइन के अंदर का जो स्पेस है वो आपका हेलियोस्फेयर हो जाएगा, और आपका जो ये वाला एरिया वो आपका इंटरस्टेलर स्पेस हो जाएगा। अब ये बाउंड्री कैसे ड्रॉ की गई है,
हेलियोस्फेयर आपका वो वाला पॉइंट होता है जहां तक आपका सन का जो भी आपका क्या है ये मैग्नीट्यूड है, जहां तक आपका इसकी क्या होती है रेंज होती है, वहां तक आपका क्या हो जाएगा हेलियोस्फेयर हो जाता है। जो आपका सोलर सिस्टम जहां पे आपका वर्क करता है वो आपका क्या हो जाता है हेलियोस्फेयर हो जाता है। सो अब आ जाता है आपका क्या इंटरस्टेलर स्पेस। इंटरस्टेलर मीन्स बिटवीन स्टार्स वेयर सन्स कंटिन्यूअल फ्लो ऑफ मटेरियल्स एंड इट्स मैग्नीट्यूड फील्ड स्टॉप्स। यानी कि सन का जो आपका कंटिन्यू आपका फ्लो हो रहा है मटेरियल्स का, और जो सन का आपको जो मैग्नीट्यूड फील्ड है वो जहाँ पे आपका खत्म हो जाता है उस बाउंड्री के बाद आपका स्टार्ट हो जाता है इंटरस्टेलर स्पेस। तो आई होप आपको यहाँ पे डिफरेंस पता चल गया होगा कि क्या आपका हेलियोस्फेयर है, क्या आपका क्या होता है इंटरस्टेलर स्पेस होता है। अब एस्ट्रोनॉमर्स ये बिलीव करते हैं कि जो ये इंटरस्टेलर मीडियम है यहाँ पे आपकी क्या चलती हैं डिफरेंट टाइप की वेव्स चलती हैं जिनकी फ्रीक्वेंसी वेरी करती है हाई टू लो और मीडियम फ्रीक्वेंसी पे चलती हैं, राइट। तो अब फर्दर रिसर्च में ये आपका जो आज की जो ये स्काई न्यूज़ ने जो इसे क्या क्या कवर किया है ये कैसे आपकी हेल्प कर सकती है ये मैं भी आपको आगे बताऊंगी। अब देखो जो आपका ये इंटरस्टेलर स्पेस है ये तो हमें पता चल गया कि यहाँ पे आपकी क्या है डिफरेंट टाइप की आपकी क्या होती हैं वेव्स होती हैं। अब जो आपका इंटरस्टेलर स्पेस है ये जो मीडियम है ये किससे बना हुआ है? द इंटरस्टेलर मीडियम इज कंपोज्ड ऑफ हाइड्रोजन, हीलियम, नाइट्रोजन, ये सारी आपकी क्या है यहाँ पे ये गैसेस आपकी क्या होती हैं पाई जाती हैं, ठीक है। और आपका क्या हो जाता है ट्रेस अमाउंट में आपका यहाँ पे क्या है कार्बन भी पाया जाता है। तो ये आपका हो गया क्या इंटरस्टेलर स्पेस। अब हम देखते हैं वॉयजर 1 वॉयजर 2 हो गया। अब सिग्निफिकेंस क्या है इस स्टडी का, फर्दर आपकी रिसर्च एंड डेवलपमेंट में क्या कर सकते हैं इंप्रूव कर सकते हैं, क्योंकि अभी तक की आपकी रिसर्च ये कहती है कि जो आपका इंटरस्टेलर स्पेस है दैट इज नॉट एम्प्टी, इट इज क्लोज टू एन एब्सोल्यूट वैक्यूम। तो फर्दर आपकी क्या कर सकते हैं ये जो आपका अभी डिस्कवरी हुई है जो वॉयजर 1 ने आपको डिटेक्ट करके भेजी है साउंड, आप उससे फर्दर ये स्टडी आप अपने रिसर्च कर सकते हैं कि क्या वाकई में स्पेस क्या है एम्प्टी है, क्या वाकई में स्पेस क्या है वैक्यूम है या इट्स नियर टू वैक्यूम, ठीक है। बाकी आपका क्या हो जाएगा जितनी आपकी नॉलेज गैदर होगी उससे आपका जो इंटरस्टेलर मीडियम है उसके बारे में आपको क्या होगा ज़्यादा नॉलेज होगा। अभी तक हमें क्या पता है कि इंटरस्टेलर मीडियम इज कंपोज्ड ऑफ हाइड्रोजन, हीलियम, नाइट्रोजन एंड कार्बन। अब ये वेव से हम क्या पता कर सकते हैं कि जो आपका इंटरस्टेलर मीडियम है वो और किस चीज़ से आपका बना हुआ है। फर्दर अभी नासा का भी जो वॉयजर 1 है वॉयजर 2 है वो वैसे तो बेसिकली बनाया गया था 5 इयर्स के लिए। जब 1977 में आपका वॉयजर 1 वॉयजर 2 को लॉन्च किया गया था तो उनकी लाइफ साइकिल थी वो थी 5 इयर्स, लेकिन दे आर स्टिल इन अ वर्किंग फेज। लेकिन अभी नासा ने कहा है कि वो आपके नेक्स्ट 5 इयर्स तक ही और आपके क्या कर पाएंगे काम कर पाएंगे, क्योंकि वो अपने पावर से रन आउट हो रहे हैं एंड दे विल गो साइलेंट। तो जब वॉयजर 1 वॉयजर 2 आपका काम करना बंद कर देंगे, इन साउंड जो ये साउंड्स हैं जो अभी हम साउंड है ये जो डिटेक्ट हुई हैं उनको स्टडी करके फर्दर नासा अपनी जो नेक्स्ट इंटरस्टेलर प्रोब है उसको क्या कर सकता है इम्प्रूव कर सकता है, इन्हेंस कर सकता है। तो ये हमारा था आज का लेक्चर। आई होप आपको लेक्चर पसंद आया होगा। प्लीज़ डू सब्सक्राइब माई चैनल, प्लीज़ डू लाइक एंड शेयर द वीडियोज एज मच एज यू गाइज कैन। थैंक यू सो मच।